हालेलुया। सभी को जय मसीह की। परमेश्वर का धन्यवाद हो समय के लिए। मैं पास्टर रवि फिर से एक और बार परमेश्वर का वचन लेकर आपके बीच में आया हूँ। मेरा विश्वास है जो वचन परमेश्वर ने मुझे दिया है उस वचन के द्वारा परमेश्वर आपसे बातें करेगा और आपके जीवन में काम करेगा। आमीन हालेलुया। आज हम पढ़ेंगे परमेश्वर के वचन से पहला शमूएल उसका 2 उसका 30 वचन पढ़ेंगे, जिस वचन में परमेश्वर ये कहता है कि जो मेरा आदर करेगा मैं उसका आदर करूंगा। हालेलुया। इस वचन में परमेश्वर क्या कहता है कि जो मेरा आदर करेगा मैं उसका आदर करूंगा। आज परमेश्वर इस वचन से हमसे बातें करेगा। मेरा विश्वास है कि परमेश्वर कहना क्या चाहता है कि जो मेरा आदर करेगा मैं उसका आदर करूंगा। तो हम परमेश्वर का आदर कैसे कर सकते हैं? परमेश्वर का आदर हम अपने जीवन से कैसे कर सकते हैं? हम अपने कामों के द्वारा परमेश्वर का आदर कर सकते हैं। मुंह से तो करता है, लेकिन परमेश्वर कहता है मुंह से नहीं, अपने कामों से मेरा आदर करो। क्योंकि परमेश्वर ने कहा था, प्रभु यीशु मसीह ने कहा था कि ये लोग मुंह से तो मेरा आदर करते हैं लेकिन इनके मन मुझसे दूर है। मतलब कहना क्या चाहता है परमेश्वर कि आज अगर हम परमेश्वर का आदर करना चाहते हैं कि परमेश्वर हमारा आदर करे, तो हमें अपने कामों के द्वारा परमेश्वर का आदर करना होगा। कैसे करना होगा? अपने कामों के द्वारा, जो गुप्त में। अगर हम गुप्त में परमेश्वर की महिमा करते हैं, गुप्त में परमेश्वर का आदर करते हैं, हम सबके सामने भी परमेश्वर का सच्चा आदर कर सकते हैं और परमेश्वर भी हमारा आदर करेगा। फिर लोगों के सामने परमेश्वर भी हमारा आदर करेगा जब हम अपने कामों के द्वारा परमेश्वर का आदर करेंगे। हालेलुया। कैसे? हम अपने कामों के द्वारा आज से परमेश्वर का आदर करना है। जब हम अपने कामों के द्वारा परमेश्वर का आदर करेंगे तो परमेश्वर भी हमारा आदर करेगा। आमीन। कैसे करेगा? जब हम अपने कामों के द्वारा परमेश्वर का आदर करेंगे तो परमेश्वर क्या करेगा? हमारा आदर करेगा। आज से हमें ये विश्वास करना है कि परमेश्वर हम तेरा आदर करेंगे और तू हमारा आदर करेगा। आमीन। क्या करना है? विश्वास कि परमेश्वर हम तेरा आदर करेंगे। कैसे? अपने कामों के द्वारा। जब हम अपने कामों के द्वारा परमेश्वर का आदर करेंगे तो परमेश्वर हमारा आदर करेगा। और मेरा विश्वास है छोटे वचन के द्वारा परमेश्वर ने आपसे बातें की होगी और आज से अपने कामों के द्वारा परमेश्वर का आदर करना है तो परमेश्वर आपका आदर करेगा। और मेरा विश्वास है इस वचन से परमेश्वर ने आपसे बातें किया होगा, और जब बातें किया तो परमेश्वर के इस वचन के अनुसार चलना है। क्या? जो मेरा आदर करेगा मैं उसका आदर करूंगा। परमेश्वर उसी का आदर करता है जो परमेश्वर का आदर करेगा। और आज से आप लोग परमेश्वर का आदर करेंगे तो परमेश्वर आपका आदर करेगा। और मेरा विश्वास है ये वचन आपके जीवन में 100 गुना फल को लेके आएगा अगर आप इस वचन पे चलेंगे। और अगर अब तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबाएं, ताकि आगे भी आप परमेश्वर की आवाज को ऐसे ही सुनते रहे। आमीन। सभी को जय मसीह।